मनीष गुप्ता जी का सवाल है, सर गोपाल स्नैक्स पर 452 के लिए हैं, क्या करना चाहिए? और देखिए आईपीओ बेस ब्रेकआउट आया था स्टॉक में 384 पे, लगभग 550 का टारगेट था, 520 का हाई बना के स्टॉक वापस से नीचे आने लगा है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन आज टेस्ट की है 380 की। अगर ये 370 380 होल्ड कर लेता है तो ये वापस से ऊपर में आपको कहीं भी 444 में मिल जाएगा। रिजल्ट इनका सितंबर क्वार्टर में ठीक आया है, उसके बाद भी रिएक्शन बहुत अच्छा नहीं है स्टॉक का। मे भी एक आध क्वार्टर और देखना पड़ेगा, क्योंकि जो एफएमसीजी में इनपुट कॉस्ट बढ़ रही है वो सभी के लिए बढ़ रही है। उसकी वजह से हो सकता है मार्केट डाउनसाइड में रिएक्ट किया। तो 380 370 जब तक होल्ड है, 444 आने के चांसेस काफी हाई है। जी।